वाओ, इतना सारा गाड़ी गाइस देखो। लेकिन ये सब पूरा का पूरा मिट्टी से धुला पड़ा हुआ है। लेकिन ये सब किसने गंदा किया? जेसीबी देखो, और इधर बाइक देखो, बुलेट, इधर मिक्सचर मशीन देखो, है ना। सभी ये सब गाइस, ये सब पूरा का पूरा मिट्टी से देखो गाइस कितना गंदा हो चुका है ना। देखो पूरा का पूरा गंदा है। और ये मेगा डंपर को देखो, ये भी पूरा गंदा हो चुका है गाइस, है ना। वाह यार। लेकिन एक काम करते हैं गाइस, ये सब है ना पूरा क्लीन करेंगे। सबसे पहले ये गाड़ी को क्लीन करेंगे, ठीक है। ये पुराना है या नया है, खराब है, कैसा है, अभी मालूम हो जाएगा गाइस। देखो हमने पूरा चकाचक पानी में क्लीन करा है इसको, है ना। देखो गाइस, ये तो पूरा नया निकला गाइस, देखो, है ना। कितना प्यारा, कितना एकदम नया। वाह बहुत बढ़िया गाइस, ये गाड़ी तो बहुत अच्छा है ना। वाह बहुत बढ़िया गाइस, ये गाड़ी को चलाएंगे, ठीक है। वाह यार, ये तो कितना मस्त चल रहा है गाइस। देखो ब्रिज के ऊपर में कितना प्यारा दिख रहा है ना। वाह पहाड़ के ऊपर में भी गाइस, यहाँ पे है क्या? लेकिन नहीं चल पा रहा है, आगे नहीं बढ़ पा रहा है। कुछ तो है गाइस, हमको लग रहा है कुछ तो है मिट्टी में। लेकिन ये पहाड़ है गाइस, यहाँ पे कुछ तो है हमको लग रहा है। देखो पूरा गाड़ी रुक चुका है गाइस, देखो, है ना। एक काम करते हैं गाइस, ये गाड़ी है ना, देखो गाइस पीछे से भी नहीं जा रहा है, देखो आगे से भी पूरा मिट्टी में दब चुका है चारों टायर, है ना। लेकिन ये आगे भी नहीं जा रहा है, पीछे भी नहीं जा रहा है गाइस, देखो, है ना। एक काम करते हैं गाइस, इसको पीछे ले लेते हैं, ठीक है। ये तो पीछे हो गया। और यहाँ पे देखते हैं क्या है गाइस। देखो यहाँ पे दिख गया, ये तो कुछ तो है गाइस, लेकिन मिट्टी में। लेकिन किसी ने क्या है ये सब, ठीक है। इसको है ना पूरा मिट्टी को निकलना है, इसके बाद मालूम हो जाएगा यहाँ पे क्या है गाइस, है ना। देखो इसको मिट्टी को निकालते हैं फटाफट। एक काम करते हैं गाइस, ये है ना कुदर पूरा इसको निकलना पड़ेगा, तभी होगा गाइस, देखो, है ना। वाह यार, पूरा पूरा के मिट्टी है। और मिट्टी के नीचे में क्या है गाइस, देखो हमको लग रहा कुछ तो है। ये क्या है गाइस, देखो ये तो डक है। लेकिन मिट्टी के नीचे में हमको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, इतना सारा मिट्टी के नीचे में क्या क्या है, देखते हैं। और वाह यार, कुछ तो है, और कुछ तो है। पूरा मिट्टी को निकालते हैं, ठीक है, इधर का, तभी मालूम हो जाएगा। देखो गाइस यहाँ पे बत्तख, है ना, कितना प्यारा है गाइस, है ना। वाह, और क्या क्या है गाइस, निकलते हैं फटाफट, निकलते हैं, तभी मालूम हो जाएगा गाइस। वाह यार, लेकिन ये सब मिट्टी में किसने रखा गाइस? देखो ये क्या है, ये तो घोड़ा है गाइस, देखो कितना प्यारा घोड़ा है। और क्या है देखते हैं गाइस, देखो ये क्या है गाइस, देखो, अरे यार ये तो शेर है गाइस, सभी एक साथ, लेकिन मिट्टी के नीचे में गाइस। देखो ये, देखो कितना प्यारा है ना। और ये कौन सा है, क्या है गाइस, देखते हैं। अरे यार ये तो जिब्रा है गाइस, देखो, है ना, चलने वाला जिब्रा। और कुछ है क्या? हमको लग रहा है और है, देखो गाइस यहाँ पे भेड़िया भी है, और कुछ है। वाह यार, ये तो भालू का बच्चा है गाइस। लेकिन ये सब इतना सारा किसने रखा गाइस यहाँ पे मिट्टी में? देखो कितना सारा हमने निकाल दिया गाइस, देखो, है ना। वाह यार, एक काम करते हैं गाइस, यहाँ से एक गाड़ी को क्लीन करेंगे, ठीक है। ये मेगा डंकर को क्लीन करेंगे, ठीक है। ये मेगा डंकर है ना, फास्ट चलता है, बहुत अच्छा है, देखो गाइस। वाह यार, ये भी नया ही निकलेगा। वाह, ये तो पूरा नया निकला गाइस, पूरा चकाचक, देखो, है ना, एकदम पूरा नया। देखो गाइस, हमको लग रहा है ये तो पूरा अच्छा से चलेगा, देखो। वाह बहुत बढ़िया गाइस, है ना। वाह अच्छा दिख रहा है ना। एक काम करते हैं गाइस, ये भी चला के देखते हैं, चलो। ये भी बहुत मस्त चल रहा है गाइस, ब्रिज के ऊपर से, है ना। वाह कितना प्यारा चल रहा है गाइस, है ना। यहाँ पे जितना भी ये सब हमने रखा है ना निकाल के, ये सब लोड करके लेके जाना है। और इधर देखो ये गाड़ी भी ऊपर नहीं जा पाया, ठीक है, बाद में इसको चलाएंगे, ठीक है गाइस। पहले इसमें लोड कर देंगे सभी, ठीक है। एक काम करते हैं, एक एक करके फटाफट लोड कर देते हैं, ठीक है। बत्तख को पहले में लोड कर देते हैं गाइस, है ना। और इसके बाद ये भालू का बच्चा कितना प्यारा है गाइस। वाह यार, ये कुत्ता, डक, ये भी बहुत प्यारा है, इसको भी लोड कर देते हैं। मेगा डंपर में एक डंपर हो जाएगा सभी। देखो ये बच्चा भी बहुत प्यारा बच्चा है ना। वाह, सभी एक एक करके लोड कर देंगे ये पे। वाह यार, कितना प्यारा प्यारा है ना। अभी ये भेड़िया देखो कितना मस्त दिख रहा है ना। वाह, एक ही बार में सभी जाएगा गाइस, देखो एक ही डंपर में हो गया सभी लोड, है ना। वाह, एक काम करते हैं गाइस, इसको है ना, चलो चलाते हैं। वाह यार, ये तो बहुत प्यारा लग रहा है गाइस,
ये गाड़ी है ना बहुत प्यारा लग रहा है, देखो कितना मस्त जा रहा है ब्रिज के ऊपर से, है ना। वाह बहुत बढ़िया गाइस, हमको अच्छा लग रहा है ये गाड़ी। वाह यार, एक काम करते हैं गाइस, यहाँ पे है ना दो दो पुलिस भी है, ठीक है, और घर भी है, और ये सब इधर ही रखना है, ठीक है। ये दोनों ड्यूटी कर रहा है, इधर ही देखभाल करेगा, है ना। चलो एक एक करके उतारते हैं यहीं पे, है ना, ठीक है, फटाफट उतार देंगे यहीं पे, ठीक है। चलो वाह यार देखो बढ़िया, कितना मस्त है ना। और ये देखो शेर, बढ़िया है, ये भी अच्छा है गाइस, है ना। ये देखो भालू का बच्चा, है ना। ये डग डग भी देखने के लिए इधर ही रहेगा, है ना, मस्त, बहुत बढ़िया गाइस, है ना। वाह यार बहुत अच्छा, देखो यहाँ पे दो दो पुलिस है और ये सब देखेगा, ठीक है, और ये आराम से देख लेगा गाइस, ठीक है, ये दोनों, है ना। और एक काम करते हैं गाइस, ये गाड़ी को भी उधर ही लेके जाना है, उधर ही रखना है गाइस, देखो, है ना। वाह कितना प्यारा है, यहाँ पे सभी रहेगा, पुलिस भी है ना, सभी देख लेगा गाइस, दो दो पुलिस है ना। वाह बहुत बढ़िया। एक काम करते हैं गाइस, यहाँ पे है ना ये वाला गाड़ी या कौन सा गाड़ी क्लीन करेंगे, सबसे पहले एक काम करते हैं गाइस, ये वाला या हाँ ठीक है, ये वाला को क्लीन कर देते हैं गाइस, ठीक है। और इसको भी हमको लग रहा है कोई दिक्कत विक्कत नहीं है, लेकिन गंदा हो चुका है पूरा, ठीक है, मिट्टी से पूरा धुला धुला हो चुका है ना। देखो गाइस ये भी पूरा चकाचक निकला, है ना, बहुत बढ़िया गाइस, देखो वाह बहुत बढ़िया। ये केरन मशीन है, ठीक है, लेकिन ये गाड़ी है ना बहुत काम में आता है गाइस, है ना। वाह बहुत बढ़िया, ये भी बहुत बड़ा है, छोटा। एक काम करते हैं गाइस, ये भी अच्छा से चलाएंगे, ठीक है। चलो यार ये तो बहुत बढ़िया चल रहा है गाइस, मिट्टी में देखो, ब्रिज के ऊपर में कितना मस्त लग रहा है ना। वाह बहुत बढ़िया गाइस, है ना। वाह इधर इतना सारा गाड़ी, लेकिन हुआ क्या गाइस, देखो सभी गाड़ी उलट पलट रखा है। तो ये गाड़ी हमको लग रहा है ये सभी गाड़ी को लेके जा रहा था, लेकिन पलट गया होगा शायद, हमको लग रहा है, ठीक है। लेकिन एक काम करते हैं गाइस, कोई दिक्कत नहीं है, अभी गाड़ी भी आ गया, ये गाड़ी, है ना। लेकिन अभी ये गाड़ी से इसको सभी उठाएंगे। लेकिन ये गाड़ी देखो गाइस, ये वाला ट्रक है ना, ये कैसा हो गया देखो, है ना। अरे यार सभी पलट पलट हो चुका है गाइस, देखो, है ना। लेकिन ये गाड़ी है ना बहुत सारा गाड़ी लेके जाते हैं गाइस, ये सप्लाई वाला गाड़ी है ना, 6 चक्का वाला गाड़ी है, बढ़िया है। लेकिन एक काम करते हैं, इसको भी ऊपर में रख देते हैं, ठीक है। और ये कौन सा गाड़ी है, अरे यार ये भी वही गाड़ी है गाइस, सप्लाई करने वाला है, लेकिन उसके ऊपर में, ठीक है, कहीं जा रहा था, लेकिन कोई तो प्रॉब्लम हो गया। एक काम करते हैं, चलो इसको लेके जाता है गाइस, ठीक है। वाह बहुत बढ़िया गाइस, कितना मस्त जा रहा है ना, बहुत बढ़िया, हमको अच्छा लगा गाइस। एक काम करते हैं, यहाँ पे खाली कर देते हैं, ठीक है, दोनों गाड़ी को, है ना। वाह कितना मस्त लग रहा है गाइस, है ना। वाह यार बहुत बढ़िया, ये गाड़ी तो बहुत अच्छा काम कर रहा है गाइस। एक काम करते हैं, ये गाड़ी है ना इसको भी उधर ही लेके जाते हैं, चलो काम में आता है गाइस, ये बहुत अच्छा गाड़ी है ना। वाह और देखो इतना सारा गाड़ी गाइस इधर, है ना। एक काम करता है गैस, यहाँ पे है ना सबसे पहले हमको लग रहा है ये सब क्लीन करना है, तो इसमें से ये बाइक को क्लीन कर देंगे गैस, ठीक है। इसको क्लीन कर देते हैं अच्छा से, बहुत बढ़िया से, ठीक है। अरे यार गाइस ये तो बहुत नया निकला, है ना, बुलेट है, कितना प्यारा लग रहा है गाइस, देखो, है ना। वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, हमको अच्छा लगा गाइस। वाह कितना मस्त जा रहा है, देखो ब्रिज के ऊपर से, है ना। वाह गाइस बहुत बढ़िया, देखो गाइस यहाँ पे दो दो बाइक है ना, उधर एक बाइक है यहाँ पे, और है ना ये वाला बहुत अच्छा है, और ये भी बढ़िया है, लेकिन दोनों मस्त जा रहा है, देखो कितना प्यारा लग रहा है ना, आगे से भी पीछे से भी, है ना। देखो आगे से कितना मस्त लग रहा है गाइस, ये दोनों बाइक हमको पसंद है। एक काम करते हैं गाइस, और यहाँ पे जितना भी धूला पड़ा हुआ है गाड़ी है ना, सभी क्लीन करना है। एक काम करते हैं, ये कौन सा गाड़ी है, ये तो जेसीबी है, इसको क्लीन कर देते हैं अच्छा से बढ़िया से, ठीक है, तभी मालूम हो जाएगा। देखो गाइस ये तो पूरा नया चकाचक निकला, देखो, है ना, बहुत बढ़िया, हमको पसंद आ गया गाइस ये वाला जेसीबी, है ना। वाह बहुत बढ़िया गाइस, है ना। एक काम करते हैं गाइस, ये भी लेके जाते हैं उधर मिट्टी लोड करने के लिए, ठीक है। और ये इधर तो मेगा डंपर भी है, और ये वाला कौन सा है, अरे यार ये भी वही सा ये डंपर है, ठीक है। एक काम करते हैं गाइस, इसमें लोड मिट्टी को पूरा लोड कर देते हैं, ठीक है, दोनों में। सबसे पहले एक में से लोड कर देते हैं, ठीक है, इसके बाद दोनों को लेकर जाना, चलो लोड कर देते हैं फटाफट, चलो चलो। वाह यार ये तो लोड हो आराम से, मस्त गाइस, देखो कितना प्यारा है ना। वाह बहुत बढ़िया गाइस, देखो, है ना,
इसमें खाली कर देते हैं पूरा। वाह बहुत बढ़िया गाइस, हमको अच्छा लग रहा है। ठीक है, और दूसरा को भी खाली कर देते हैं, लोड कर देते हैं अच्छा से बढ़िया से। ठीक है, देखो गाइस, वाह बहुत बढ़िया गाइस, देखो है ना, पूरा का पूरा फुल हो गया है ना गाइस, देखो वाह बहुत बढ़िया गाइस। ठीक है, हो गया पूरा का पूरा फुल। एक काम करते हैं गाइस, है ना, चलो लेके जाते हैं। वाह यार, लेकिन मिट्टी में बहुत मिट्टी चका जा रहा है नीचे में, है ना गाइस, देखो कोई दिक्कत नहीं, ब्रिज के ऊपर नहीं टूटता है गाइस, देखो वाह बहुत बढ़िया गाइस, अच्छा जा रहा है ना। देखो इधर ही खाली कर देते हैं, चलो बैक कर देते हैं और यहाँ पे खाली कर देते हैं। ठीक है, काम में आएगा ये मिट्टी, है ना, बहुत बढ़िया गाइस। वाह वाह यार, चलो इसको आगे लेके जाते हैं गाइस। ठीक है, चलो चलो, वाह देखो गाइस, यहाँ पे और जितना भी गाड़ी पड़ा हुआ है ना सभी को क्लीन करना है फटाफट। ठीक है, चलो ये सो गाड़ी पूरा का पूरा धुला धुला किसने करवाया था, लेकिन हमको धोना पड़ता है गाइस। देखो ना ये वाला, देखो वाह ये वाला मिक्सचर गाड़ी है गाइस, लेकिन मस्त है, ये बहुत काम में आता है ना, बढ़िया है। देखो एक काम करते हैं, इसको अच्छे से धो के इसको भी उधर ही लेके जाना है गाइस। ठीक है, उधर काम में आता है, हमने इतना सारा मिक्सचर गाड़ी उधर रखा है ना। चलो गाइस, वाह ये तो बहुत मस्त जा रहा है गाइस, देखो ब्रिज के ऊपर में से, बहुत बढ़िया है ना, अच्छा जा रहा है। देखो वाह यार, इसको इधर बैक करके इधर ही रखना है, ये भी इधर मिट्टी रखा हुआ है ना। ठीक है, ये मेगा डंपर से हमने लेके आया था मिट्टी, तो इधर ही रखा हुआ है। ठीक है, और ये जेसीबी भी बहुत काम में आता है, ये सब सभी काम करने वाला गाड़ी है गाइस, है ना, ये सब है ना। इधर मिट्टी रखा हुआ है ना गाइस, देखो ये जेसीबी से हमने करवाया था, और ये वाला ट्रक हमने किया नहीं। ठीक है, लेकिन बहुत अच्छा ट्रक है गाइस ये वाला भी, है ना, ये भी दोबारा में करेंगे। ठीक है, और ये मिक्सचर मशीन से सभी काम कर लेगा, इधर जितना भी काम हो रहा है ना सभी इससे करेंगे। एक काम करते हैं गाइस, यहाँ पे जितना भी गाड़ी पड़ा हुआ है ना ये सब सभी धो लेंगे अच्छा से मस्त। देखो कितना मिट्टी पड़ा हुआ है ना, कौन सा गाड़ी है ये मालूम हो जाएगा धोने के बाद। देखो इतना अच्छा अच्छा कार दिख लगा है, लेकिन ये सब गाइस कितने क्या है वो तो नहीं बोल सकता। ठीक है, लेकिन इतना प्यारा प्यारा गाड़ी, वाह बहुत अच्छा अच्छा गाड़ी है गाइस, देखो है ना। वाह यार, ये कौन सा है गाइस, ये तो बैटरी है ना। वाह देखो कितना प्यारा प्यारा गाड़ी है, लेकिन किसने इतना सारा धुला धुला करवाया था गाइस, ये सब तो नहीं बोल सकता, लेकिन हमने इतना चकाचक क्लीन कर दिया। देखो है ना, कितना प्यारा लग रहा है गाइस, है ना। और ये कौन सा गाड़ी है, ये भी कचड़ा फेंकने वाला गाड़ी है, देखो, लेकिन छोटा गाड़ी नहीं है, बड़ा है, 6 चक्का वाला है, मस्त है ना। वाह कितना प्यारा गाड़ी है ना। और ये कौन सा है, अरे गाइस देखो ये तो क्रेन गाड़ी है, लेकिन छोटा वाला है, 6 चक्का, कोई दिक्कत नहीं है गाइस, बढ़िया है ये भी, है ना। और देखते हैं, ये देखो गाइस, ये भी कितना मस्त लग रहा है ना गाइस, देखो है ना, 3 चक्का गाड़ी में चढ़ा है, लेकिन मस्त है ना, बहुत प्यारा। इसका चक्का देखो गाइस, वाह है ना। इसको भी रख देते हैं गाइस इधर ही। ठीक है, एक एक सभी इधर ही रख देते हैं। ठीक है, पूरा निकलना है। देखो ये टोटो देखो गाइस, टोटो कितना प्यारा है ये टोटो गाइस, है ना। वाह, और क्या क्या है गाइस यहाँ पे, देखो ये कार देखो गाइस, देखो लंबोर्गिनी है ना, कितना प्यारा गाइस है गाइस, ये कार मस्त है ना। ये रेस में इस्तेमाल होता है ज़्यादातर, कितना मस्त लग रहा है गाइस, देखो वाह बहुत बढ़िया गाइस। और ये कौन सा है, अरे यार ये तो मर्सिडीज है गाइस, ये बहुत दिन हमने वीडियो में देखा है। ठीक है, ये बहुत बढ़िया है गाइस, ये तो अच्छा है, मस्त है, प्यारा है गाइस, देखो है ना। वाह देखो इतना सारा गाड़ी, ये देखो कितना प्यारा प्यारा गाड़ी है ना। हमने इतना सारा गाड़ी अच्छा से क्लीन कर दिया, पूरा चकाचक कर दिया गाइस, लेकिन अच्छा मस्त लगा। देखो इतना सारा गाड़ी हमने आज क्लीन कर दिया। ठीक है, बहुत